Hello people and welcome inside the Honda Civic. This is the petrol automatic variant. ये गाड़ी जो है Honda Civic की petrol सिर्फ CVT automatic gearbox के साथ आपको मिलने वाली है. इस गाड़ी में with this petrol engine आपको manual gearbox नहीं मिलने वाला है. इस तरीके से दिखता है इसका gear console. Gear selector is nice, chunky है, leather wrapped है. पीछे एक selector mode button दिया है जिसको press करके आप इसे आगे या पीछे change कर सकते हो. The layout is P for park, R for reverse, N for neutral, D for drive and S for sport mode. And also you have paddle shifts given on the steering wheel. तो अगर आपको गाड़ी fast चलानी है, थोड़ी engaging way में गाड़ी चलानी है, तो आपके लिए paddle shifts भी दिए गए हैं. But then in a CVT gearbox, these paddle shifts don't really make or break the deal, do they? अब बात करते हैं specifications की. ये गाड़ी जो है, इसके साथ आपको मिलती है एक 1.8 liter की 4-cylinder SOHC IV tech petrol engine. जो प्रोड्यूस करती है 141 PS की पावर एट 6500 RPM एंड 174 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क एट 4300 RPM. और ये जो है पेट्रोल CVT वेरिएंट, इट प्रॉमिसेस टू डिलीवर 16.5 kmpl ऑफ माइलेज. और इस गाड़ी का कर्व वेट जो है दैट इज 1300 kgs. नाउ 141 PS ऑफ पावर ऑन अ 1300 kg कार डजंट रियली साउंड दैट बैड, डज इट? तो चलिए स्टार्ट करते हैं ड्राइविंग दिस कार. लेट्स सी हाउ दिस परफॉर्म्स. हमने इसका डीजल मैनुअल वेरिएंट ऑलरेडी चलाया है और उस वीडियो में हमने इस गाड़ी के ड्राइविंग डायनामिक्स, इसकी सस्पेंशन क्वालिटी, इन सारे चीजों पे, इवन द स्टीयरिंग इनपुट, इन सारे ही फंक्शंस पे हमने कमेंट किया है. इस वीडियो में वी आर ओनली गोइंग टू टॉक अबाउट द पेट्रोल इंजन एंड द CVT ऑटोमेटिक गियरबॉक्स. तो अभी मैं चला रहा हूं इन स्टैंडर्ड डी मोड. Petrol engine is an IV tech motor, typical of all Honda IV techs. This engine is very refined. जब आप गाड़ी start करते हो, जब आप idling करते हो गाड़ी, it is super smooth, butter smooth. Engine noise आपको अंदर almost सुनाई देती ही नहीं है, and that is obviously going to be a good thing. काफी लोगों को petrol engines इसलिए पसंद है कि वो आवाज नहीं करते हैं, उनमें वो diesel engine जैसा clatter sound नहीं होता है. And for all of those people who like a refined motor, who like a noiseless motor, this Honda Civic 1.8 liter petrol CVT is going to be a very good car. And obviously when it gets a CVT, CVT motor mein hota ye hai ki under the hood koi aise physical gear change nahi ho raha hai. This is just a single mode. To jab aap D mein dalte ho, the gear which is engaged is the same gear which will be engaged throughout till you reach your top end performance. Wahan pe hota ye hai, us situation mein jo pulleys hai wahan pe, they just keep stretching with the rubber band effect that you feel when you press the accelerator pedal. So there is going to be no jerks inside the cabin. Gear changes aapko feel nahi hone wale hain. And then because of that, you are going to get a very seamless driving experience. Aur agar aap back seat pe baithe ho aur agar aapka driver gaadi chala raha hai, aapko back seat mein bilkul bhi jerks feel nahi hone wale. Kabhi kabhi hota hai ki clutch changes ki wajah se, gear changes ki wajah se thodi bahut jerky ho jati hai, right? But then in a CVT automatic gearbox, that is taken well care of. अभी देखिए जैसे कि मैं चला रहा हूं, the car is very nice and easy to drive. बहुत ही refined है. I really really like how refined the engine is. Engine noise लगभग बिल्कुल ही नहीं है गाड़ी में. And then if I have to press the accelerator pedal, अभी मैं सिर्फ D mode पे हूँ. I am not going to really drive fast. But let's just check how fast it gains momentum in 3-2-1 kick down. तो ये CVT gearbox का जो rubber band effect है वो काफी prominent है. अभी जैसे कि मैंने आपको दिखाया, just check this out one more time. I'm going to press the accelerator pedal in 3-2-1 kick down and now it starts pulling. तो एक time lag है जब आप accelerator pedal kick down करते हो till the time the car starts gaining momentum. तो उस गैप में आप ये नोटिस कर सकते हो कि गाड़ी की इंजन जो है दैट इज नाउ गोइंग टू एंगेज द सीवीटी टू अ बेटर रेशियो टू जनरेट मोर मोमेंटम, टू जनरेट फास्टर मोमेंटम, एंड दैट इज कॉजिंग सम अमाउंट ऑफ डिले कंपेयर टू योर थ्रॉटल इनपुट. तो अगर आपको गाड़ी फास्ट चलानी है तो यू हैव टू मेक अ कैलकुलेटेड मूव. अगर आपको इस गाड़ी में से किसी गाड़ी को ओवरटेक करना है तो यू हैव टू यू नो अकाउंट फॉर दैट कि ये CVT जो है वो शायद एक या दो सेकेंड का टाइम ले सकता है टू रिस्पॉन्ड. बट बियॉन्ड दैट, बियॉन्ड दिस स्मॉल रबर बैंड इफेक्ट, गाड़ी चलाने में तो काफी रिफाइंड है, गाड़ी चलाने में काफी आसान है,
Steering input is very nice, which I've already told you. The suspension and ride quality is very good. I have no complaints in that department. But then it is not exciting. A problem ye hai Honda Civic ka, the diesel engine is just a 120 PS motor. Wo obviously exciting nahi hai. This is a 141 PS motor, lekin isme aapko manual nahi milta hai. You get this lame CVT gearbox. So not an engaging car either. Dono hi variants are not really a driver's car. Lekin Honda keh raha hai ki unke market research ke hisab se the maximum amount of customers is segment mein ek automatic gearbox kharidte hain in gaadiyon mein, and they are primarily chauffeur driven also. So for that purpose, the petrol CVT in the Civic is a good choice. Rubber band effect aapko sunai dega. To hota ye hai ki till the time the car maintains momentum and till the time you are satisfied aur aapne apna accelerator pedal kick down pe hi maintain kiya hai, the RPM will increase, the RPM will stay at that higher stage till the time you release or ease off the throttle. To wo aapko engine noise andar sunai dega. इस गाड़ी में भी आपको एक स्पीड बजर वार्निंग मिल रही है. गवर्नमेंट ने तो इसे मैंडेटरी किया ही है. सो अबव 80 किलोमीटर पर आवर यू विल गेट टू हियर अ बीप. सो द डी मोड इज प्रीटी मच गोइंग टू बी इट फॉर योर डेली सिटी रन अबाउट्स. लेकिन लेट्स नाउ स्विच टू स्पोर्ट मोड. देखते हैं कि स्पोर्ट मोड में कितना फर्क पड़ जाता है. सो डू दैट यू जस्ट हैव टू पुल द लीवर बिहाइंड एंड नाउ इट इज इन स्पोर्ट मोड. जैसे ही मैंने स्पोर्ट मोड एक्टिवेट किया, द आरपीएम नीडल हैज मूव्ड अ लिटिल हायर. सो द इंजन नाउ मेंटेन्स हायर रेव्स. इसकी वजह से होता यह है क्योंकि ये इंजन अभी रेडी है, मोर ईगर है टू लंच फॉरवर्ड. तो जैसे ही आप थ्रॉटल इनपुट देते हो तभी गाड़ी मोमेंटम फटाफट गेन कर लेती है. ऑफ कोर्स इस सिचुएशन में भी, स्पोर्ट मोड में भी, आपको सीवीटी का थोड़ा बहुत डल एरिया फील होगा. ये देखिए, तो इट इज नॉट वेरी इंस्टेंट जैसे मैनुअल गाड़ियों में आपको फील होता है. There is a split second of a lag even in sport mode. तो चलिए आप check out करते हैं इसके paddle shift. Sport mode में तो already गाड़ी engaged है. Now I'm going to hit the minus button and now it is in M2. जैसे ही paddle shift में use करता हूँ, the response is actually quite nice. ये देखिए, अभी मैं पैडल शिफ्ट्स यूज कर रहा हूँ एंड द इंजन नोट इज एक्चुअली क्वाइट लाइकेबल. यस, थोड़ा बहुत वो रबर बैंड इफेक्ट भी है, बट दिस डजंट साउंड टू बैड, डज इट? एंड द पैडल शिफ्ट रिस्पॉन्स इज ब्रिलियंट आल्सो. एंड लेट मी टेल यू, द कार जस्ट ड्राइव सो ब्रिलियंटली, इट फील्स लाइक इट इज ऑन रेल. इसकी जो राइड क्वालिटी है, जो स्टीयरिंग इनपुट है, इट इज सो नाइस, सो शार्प, सो प्रिसाइज. आई एम एक्चुअली हैविंग फन इन द होंडा सिविक. इसमें इसकी वजह से होता यह है कि आपको बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस मिलेगा जब ये गाड़ी चलाते हो. आई एम गोइंग टू डाउन शिफ्ट नाउ. सुनाई दे रहा है आपको इंजन नोट? इट साउंड्स नाइस. एंड आल्सो सीवीटी के स्पोर्ट मोड में जब आप ये पैडल शिफ्ट यूज करते हो, दैट इज द ओनली टाइम व्हेन दिस इंजन फील्स वेरी नाइस टू ड्राइव, वेरी ईगर एंड फन टू ड्राइव आल्सो. ये देखिए, मैं अभी आउटर लेन में से इस गाड़ी को कॉर्नर कर रहा हूँ एंड इट जस्ट मेंटेन्स द लाइन ब्रिलियंटली. तो आपको इस गाड़ी में डर नहीं लगने वाला है इफ यू आर गोइंग टू ड्राइव फास्ट अराउंड योर घाट सिचुएशंस, जहां पे आप हमेशा यू एंजॉय अ फन ड्राइविंग एक्सपीरियंस. तो अभी तक मैं ये जब गाड़ी चला रहा था, आई वॉज नॉट रियली ऑन द हाईवे, तभी इस गाड़ी का माइलेज फिगर दिखा रहा था क्लोज टू 9.9 किलोमीटर पर लीटर. नाउ आई एम ऑन द हाईवे और मैंने क्रूज कंट्रोल एंगेज किया है एंड नाउ लेट्स सी हाउ मच माइलेज कैन दिस कार डिलीवर अगर आप इसे आराम से चलाते हो और इफ यू आर गोइंग ऑन लॉन्ग डिस्टेंस टूरिंग, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रिप्स विद द होंडा सिविक पेट्रोल ऑटोमेटिक. मीनवाइल, जब तक हमें एक माइलेज फिगर मिल जाता है, लेट्स टॉक अबाउट व्हाट्स ग्रेट एंड व्हाट कुड हैव बीन बेटर इन द पेट्रोल ऑटोमेटिक होंडा सिविक. अब सबसे बेहतर इस गाड़ी की यह बात है कि इसकी जो पेट्रोल इंजन है, द आईवीटेक 1.8 लीटर मोटर, इट इज वेरी रिफाइंड. गाड़ी में आपको इंजन नॉइज बिल्कुल भी सुनाई नहीं देता है. राइट नाउ व्हेन आई एम ड्राइविंग इट, इट इज जस्ट वाटर स्मूथ. सेकंड, इसका जो अच्छा पॉइंट है, इसका जो अच्छा फीचर है, व्हेन यू एंगेज दिस इन स्पोर्ट मोड एंड व्हेन यू ड्राइव दिस विद द पैडल शिफ्ट्स, इट इज अ वेरी एंगेजिंग कार. तो आपको काफी मजा आएगा इस गाड़ी को स्पोर्ट मोड में पैडल शिफ्ट्स के साथ चलाने में. एंड स्पेशली अगर आप घाट सिचुएशंस में इस गाड़ी के साथ घूम रहे हो, यू आर गोइंग टू हैव अ स्माइल पेस्टेड ऑन योर फेस. और तीसरी जो इसकी अच्छी बात है, होंडा सिविक ड्राइव्स ब्रिलियंटली. शेयरिंग इनपुट इज नाइस एंड शार्प, द कार इज वेरी एजाइल,
गाड़ी का वेट भी ज्यादा नहीं है तो आपके इनपुट्स पे ये गाड़ी बहुत अच्छे से रिस्पॉन्ड करती है एंड इट ऑल्सो स्टेज वेरी प्लांटेड। होंडा ने कहा है कि उन्होंने इसके एरोडायनामिक्स में भी बहुत मेहनत की है। ट्यूनो कीप द कार एट इट्स ऑप्टिमम बेस्ट नॉट जस्ट फॉर माइलेज बट ऑल्सो फॉर हैंडलिंग एंड डायनामिक्स। अब इसमें क्या बेहतर हो सकता था? वेल ऑफकोर्स द सीवीटी गियर बॉक्स इज अ लिटिल डल टू ड्राइव इन टाइम्स व्हेन यू जस्ट वॉन्ट आउटराइट परफॉर्मेंस। तो अगर आप हाईवे पे हो एंड यू जस्ट वॉन्ट दैट सडन बर्स्ट ऑफ पावर तो किक डाउन के बाद आपको थोड़ा बहुत डीले फील होगा, यू विल हैव दैट टाइम लैग एंड देयर इज नथिंग यू कैन डू अबाउट इट। सीवीटी गियरबॉक्स का ये एक नेगेटिव है ऑन एनी कार विच यू ड्राइव। बट देन अपार्ट फ्रॉम दैट डल सीवीटी बॉक्स देयर इज नो अदर नेगेटिव इन द पेट्रोल सीवीटी होंडा सिविक। आई रियली लाइक द कार। अगर मुझे एक ऐसी गाड़ी खरीदनी है, एक डी सेगमेंट सेडान, जो मुझे रोज शायद ज्यादा नहीं चलानी पड़े, इट इज गोइंग टू डू वेरी शॉर्ट डिस्टेंस कम्यूट, बट आई माइट यूज इट इन द सिटी ट्रैफिक, तभी ये गाड़ी काफी प्रैक्टिकल है। सीवीटी की वजह से आपको एक जल्क फ्री राइड मिलती है, पेट्रोल इंजन का माइलेज भले ही ज्यादा ग्रेट ना हो बिकॉज यू आर नॉट गोइंग टू ड्राइव टू मच, इट इज गोइंग टू बी वेरी इजी ऑन योर पॉकेट एंड देन इट इज वेरी कंफर्टेबल ऑल्सो, इजंट इट? CVT is very easy to drive. Concrete patch पे अगर आप इस गाड़ी को चलाओगे तो थोड़ा बहुत road noise आपको अंदर सुनाई देता है। The car has a 215 patch tire, 17 inch rims, तो थोड़ी बहुत road noise आ जाती है। But you know if you drive on a nice paved tarmac road, ये problem नहीं होने वाली है आपको in the new Honda Civic. Now I am on an open stretch of highway and let's just push this a little. देखिए काफी आसानी से ये गाड़ी ट्रिपल डिजिट स्पीड अचीव कर लेती है एंड द पैडल शिफ्ट्स आर सुपर रिस्पॉन्सिव। पैडल शिफ्ट जो है दे आर 7 स्टेप, तो 7 गियर हैं इस सीवीटी ऑप्शन में आपके लिए। इट इज नॉट एक्चुअली 7 गियर्स बट 7 रेशियोज हैं जिसमें आप इस गाड़ी को एंगेज कर सकते हो टू यू नो गेट द बेस्ट ऑफ परफॉर्मेंस और गेट द बेस्ट ऑफ माइलेज और यू नो जस्ट स्टे मोर एंगेज with this car when you are driving it on long highway. तो mileage figure की अगर बात करूं तो the car is delivering close to 15 plus kilometers to a liter. अगर आप इस गाड़ी को highway पे cruise करते हो तो city में जब आप इस गाड़ी को चलाओगे the mileage figure is going to be close to 10 kilometers to a liter. तो ये एक reasonable figure है जो आप expect कर सकते हो अगर आपने ये गाड़ी खरीदी है and what mileage figure you will get in the city. So 10 in the city and around 15 on the highway. तो कमेंट्स में मुझे बताइए क्या लगता है आपको होंडा सिविक के बारे में। Do you like the petrol CVT option? क्या आप एक petrol CVT गाड़ी खरीदोगे? Do you like petrol engines? But is CVT the gearbox for you? या आपको एक manual gearbox option ही पसंद है? Or if you like a proper torque converter automatic gearbox? Till next time, subscribe to the Shifting Gears channel. लेट मी नो कॉमेंट्स में आपको क्या लग रहा है इस गाड़ी के बारे में। मैं आपके सारे क्वेरीज को ऑनेस्टली रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा एंड ऑलवेज वेयर सीट बेल्ट।